हेलो साथियों, नमस्कार। मैं सीपी सिंह। साथियों, हमारे लिए नज़ला जुकाम खांसी अक्सर हो जाया करते हैं और इसके लिए हमें एलोपैथिक दवाई छोड़ करके आयुर्वेद देखें तो हमारे घर में ही कुछ बहुत सी अच्छी दवाई मिलती है। लहसुन हम खाते हैं। लहसुन को कलियां छील करके उसको अच्छी तरह से उसको भूनें, घी में डाल करके और इतना भूनें कि काला हो जाए। जब उनको ठंडे हो जाएंगे तो चूर्ण कर लें। चूर्ण करने के साथ में उसमें शहद मिला लें और शहद मिलकर से एक चम्मच सुबह शाम लें तो ये कुछ ही दिनों में कुछ ही डोज में हमारे लिए तकलीफ दूर हो जाएगी। दूसरी, आप 2 चम्मच देसी घी को 25 ग्राम गुड़ लेकर के उसको अच्छी तरह से मिक्सअप कर लें और उसमें 2 चम्मच सौंठ डाल दें, उनका मिक्सचर बना लें और रात को लें तो भी हमारे लिए ये खाने से हमारे लिए बहुत आराम मिलेगा और ये हमारे लिए जुकाम खांसी सब ठीक हो जाएगा। धन्यवाद।